बैक। आज हम कुछ नया करते हैं। आपको तो पता ही होगा गैस वाले में आग जल्दी पकड़ जाती है। क्या आपको पता है बिना गैस वाले में भी जल्दी आग पकड़ जाती है? ये जैसे लाइक ये है ना, ये देखो, इसमें ये गैस वाला है और इसमें तो आग आपको सबको पता ही है कि आग जल्दी पकड़ती है, पर ये है बिना गैस वाला। ये देखो, इसे भी हम अभी टेस्ट करेंगे, देखते हैं क्या होता है। हम इसे पहले छोटा टेस्टिंग करते हैं। ये बिना गैस वाला है डियो, आप नेट पे सर्च भी कर सकते हैं, इसे देख लें। और इसे अभी टेस्टिंग करते हैं। हो गया। और अब हम इस डियो के साथ कुछ अजीब व गरीब करने वाले हैं। अब देखिए अनार वर्सेज ये डियो बिना गैस वाला। इसे हम आमने सामने करके देखते हैं कितना जल्दी लगता है या क्या होता है, आप खुद देखिए। ओके। ओके। तो देखा आपने, दो से कुछ नहीं हुआ, अभी दो और लगा के देखते हैं। थोड़ा नज़दीक लगाते हैं शायद। ये जब की बार हो जाए। तो देखो आपने कैसा रहा, इस बोतल का पूरा हो गया दी एंड। ये देखो, देखो आप बोतल ही। आप इसे घर पे ट्राई मत कीजिए, बहुत ही रिस्की है ये। हमने खुद ने बाहर सिक्योरिटी रीजन से बाहर आके किया है, देख लीजिए अभी। अब इसमें है काफ़ी थोड़ा। तो अब हम गैस वाला ट्राई करेंगे इसे। ये देखिए आप, गैस वाले से देखते हैं और इस टॉन्ट से देखेंगे अब, वेल्डिंग वाली टॉन्ट से क्या होता है। थोड़ा नीचा करना पड़ेगा इसे।
और भी हमने ये गैस वाले डीओ के साथ एक्सपेरिमेंट किया था, पर आप ये देखिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ छोटे भाई को सपोर्ट करें, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें और आपकी राय दें। थैंक यू।